हाय फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर भरत। क्या आपको फेफड़े में बहुत ही ज़्यादा कफ जम गया है और वह बाहर नहीं निकल रहा है और इनकी वजह से आपको अपने चेस्ट में बहुत ही ज़्यादा जकड़न लग रही है, भारीपन लग रहा है? तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। यहाँ पर हम सुजोक एक्यूप्रेशर के ऐसे जादुई पॉइंट्स आपको सिखाने वाले कि जिनके जरिए आप अपने फेफड़े में जो कफ जम गया है उनको बहुत ही आसानी से बाहर निकाल सकते हो। तो यहाँ पर हम सुजोक थेरापी की बहुत ही इफेक्टिव टेक्निक यानी कि डायरेक्शन टेक्निक से यह इलाज आपको सिखाने वाले। यहाँ पर हम सुजोक थेरापी 3 स्टेप में करने वाले। स्टेप 1 में एग्जैक्ट पॉइंट का लोकेशन फाइंड आउट करने वाले। स्टेप 2 में वह पॉइंट को हम एक्टिवेट करने वाले। स्टेप 3 में वह पॉइंट पर हम सीड एप्लीकेशन करने वाले। अगर यह 3 स्टेप को आप सही तरीके से करते हो तो यह फेफड़े में जो कफ जम गया उनको बहुत ही आसानी से आप बाहर निकाल सकते हो। तो यहाँ पर पहले हम स्टेप 1 जान लेते हैं। एग्जैक्ट एक्यूप्रेशर पॉइंट का लोकेशन फाइंड आउट कर लेते हैं। यहाँ पर हमें लंग्स के पॉइंट दबाने हैं। तो हाथ में लंग्स के पॉइंट कहाँ पर होते हैं वह जान लेते हैं। तो हाथ की सही पोजीशन पहले आपको लेनी है। तो हाथ को इस तरीके से रखना है ताकि आपका जो थंब है वह वर्टिकली ऊपर की डायरेक्शन में रहे और जो आगे की सरफेस है वह हमारे शरीर की जो आगे की सरफेस है उनको इंडिकेट करती है। जो ये थंब है वह हमारे हेड को कॉरस्पॉन्ड करता है और ये जो उभरा हुआ पार्ट है वह हमारे चेस्ट को कॉरस्पॉन्ड करती है। तो यहाँ पर जो थंब है, थंब का जो अंदर का रूट है वहां से लेके पूरा जो उभरा हुआ पार्ट है इनको इस तरीके से कवर करना है और थंब का जो बाहर का एंड है, जो ये रूट है, वहां तक पूरा जो एरिया है वह चेस्ट है। चेस्ट के अंदर इस तरीके से लेफ्ट साइड पर लेफ्ट लंग होता है, राइट साइड पर राइट लंग होता है। बीच में आपको इस तरीके से मिड लाइन ड्रॉ करनी है। कहाँ से? जो हमारी रीस्ट लाइन है या रीस्ट लाइन का जो मिड पॉइंट है वहां से लेके जो थंब का रूट है वहां पर यह लाइन होती है, वहां का जो मिड पॉइंट होता है, यह मिड पॉइंट से रिस्ट का जो मिड पॉइंट है वहां तक आपको मिड लाइन ड्रॉ करनी है। यह मिड लाइन के लेफ्ट साइड पर लेफ्ट लंग ड्रॉ करना है। मिड लाइन से राइट साइड पर राइट लंग आपको ड्रॉ करना है। तो यह ड्राइंग खास आपको कर लेना है ताकि एग्जैक्ट पॉइंट आपको मिल जाए। तो यह हो गया हमारे लंग्स के पॉइंट। अभी यह पॉइंट को हमें एक्टिवेट करना है, स्टिमुलेट करना है। तो यहाँ पर आप इस तरीके का एक्यूप्रेशर टूल का भी इस्तेमाल कर सकते हो। या टूल नहीं है तो आप पेन से भी इनको एक्टिवेट कर सकते हो या तो फिर अपने थंब से भी स्टिमुलेट कर सकते हो। इस तरीके से यह सभी पॉइंट को अच्छी तरीके से 1 से 2 मिनट के लिए पहले आपको एक्टिवेट कर लेने हैं। इनसे भी आप सभी पॉइंट को एक्टिवेट कर सकते हो। कम से कम 1 से 2 मिनट के लिए एक्टिवेट करना है। या तो फिर यहाँ पर आप इस तरीके से ऊपर की डायरेक्शन में एनर्जी फ्लो भी करा सकते हो। पेन से ले रहे हो तो भी आप इनसे इस तरीके से दबा सकते हो। तो यह हो गया हमारा स्टेप 2 यानी कि हमने पॉइंट को एक्टिवेट कर लिया। स्टेप 3 बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है क्योंकि यहाँ पर हम सीट की जो डायरेक्शन होती है, फ्लो ऑफ एनर्जी होती है, जिस डायरेक्शन में एनर्जी फ्लो करता है उनका हम इस्तेमाल करके कफ को बाहर निकालने वाले हैं। तो यहाँ पर स्टेप 3 यानी कि सीड एप्लीकेशन, ऐसे सीड लेने जिसमें स्पेसिफिक डायरेक्शन में एनर्जी फ्लो करता हो। जैसे कि एक साइड पे रूट हो, एक साइड पे हेड हो। तो कौन कौन से सीड आते हैं? लेमन सीड, एप्पल सीड, वाटरमेलन सीड। इसमें एक रूट होता है, एक हेड होता है। जो एनर्जी की डायरेक्शन होती है वह रूट से हेड की डायरेक्शन में एनर्जी फ्लो करती है। तो हमें यह जो एनर्जी फ्लो की डायरेक्शन है इनका इस्तेमाल करके हमें लंग्स की एनर्जी को डाइवर्ट करना है, प्रमोट करना है। तो यहाँ पर हमारे लंग्स में कफ जम गया है तो इनको हमें बाहर निकलना है। जो हमारी बीच में विंड पाइप होती है, ट्रेकिया होती है, उस डायरेक्शन में हमें कफ को ले जाना, यानी कि एनर्जी की डायरेक्शन हमें टुवर्ड्स ट्रेकिया रखनी है। तो इस तरीके से ऑब्लिक डायरेक्शन में हमें एनर्जी फ्लो कराना है। लेफ्ट लंग में हमें इस तरीके से टुवर्ड्स राइट और अपर साइड एनर्जी फ्लो करानी है और राइट लंग में अपर साइड और टूवर्ड्स लेफ्ट एनर्जी फ्लो कराना है। यानी कि जो सीड है, सीड का हेड हमें ऊपर रखना है और हमें लेफ्ट लंग पर राइट डायरेक्शन में हेड रखना है और राइट लंग में लेफ्ट डायरेक्शन में हमें यह हेड को रखना है, यानी कि थोड़ा सा ऑब्लिक हमें यह सीड को रखना है।
यह प्रिंसिपल अगर आप समझ लेते हो तो फिर आपके लिए यह ट्रीटमेंट करना बहुत ही आसान हो जाएगा। तो यह सीड का सही डायरेक्शन में रखना बहुत ही ज़रूरी है। तो पहले यह खास समझ लीजिएगा, लेफ्ट लंग में आपको सीड इस तरीके से रखना है ताकि उनका जो हेड है वह टूवर्ड्स राइट रहे, और राइट लंग में सीड इस तरीके से रखना है ताकि उनका हेड टूवर्ड्स लेफ्ट रहे। तो पहले आपको इस तरीके से पेपर टेप के ऊपर सीड लगा देना है। किस तरीके से लगाना है ताकि उनका हेड ऊपर रहे और टूवर्ड्स लेफ्ट है यहाँ पर हेड, यानी कि यह हमें राइट लंग पे लगाने हैं। यहाँ पर टूवर्ड्स लेफ्ट हमारे यह हेड जा रहे हैं, तो यहाँ पर हमें राइट लंग पे इनको लगा देने हैं। यह सीड को थोड़े से सीड लगाइए ताकि पूरा लंग्स का एरिया कवर हो जाए। तो यहाँ पर हेड टूवर्ड्स लेफ्ट है यानी कि यह राइट लंग पे लगेगा। इसी तरीके से दूसरी टेप लीजिए, इनके ऊपर सीड लगा दीजिए। यहाँ पर लेमन सीड मैंने लिया है। यहाँ पर जो हेड है वो हेड की डायरेक्शन आप देख सकते हो ऊपर है और टूवर्ड्स राइट डायरेक्शन में यह हेड है उनका, यानी कि यह लेफ्ट लंग पे हमें लगाने हैं। तो इस तरीके से आप यह लेफ्ट लंग पे यह सभी सीड लगा दीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो राइट लंग पे जो हमने सीड लगाए उनका हेड इस तरीके से ओब्लिक है और टूवर्ड्स लेफ्ट है, और जो लेफ्ट लंग पे हमने यह सीड लगाए उनका जो हेड है वह इस तरीके से ओब्लिक है, उनका हेड टूवर्ड्स राइट साइड है। तो यह सही डायरेक्शन में आपको सीड का हेड रखना है, तभी जाके आपको सही रिजल्ट मिलेगा। तो इस तरीके से सीड हमें लगा देने। सीड यहाँ पर दो काम करेंगे। पहला काम, सीड की एनर्जी होती है, हीलिंग पावर होता है, जर्मिनेटिंग एनर्जी होती है, जो कि हमारा डिसीज उनको हील करने में हमें हेल्प करती है। इनके अलावा दूसरा जो काम है वह है सीड की स्पेसिफिक एनर्जी होती है, स्पेसिफिक डायरेक्शन में उनका एनर्जी फ्लो करता है, जो कि हमारे डिसीज को, हमारा जो लंग का एनर्जी उनको प्रमोट करने में हमें हेल्प करते हैं। इसीलिए सीड आपको खास अप्लाई करने। यह सीड को आप पूरा दिन लगा के रख सकते हो, या तो फिर रात को लगा दीजिए, सुबह इनको निकाल दीजिए, दिन में लगा रहो। आपके पास टाइम है तो हर एक घंटे 1 या तो 2 मिनट के लिए यह सीड को आप इस तरीके से दबा भी सकते हो, तो बहुत ही जल्दी और अच्छा रिजल्ट आपको मिल सकता है। यहाँ पर यह सेम सीड को दूसरी बार आपको यूज नहीं करने, वह खास ध्यान में रखना है, क्योंकि सीड की जो एनर्जी होती है, हीलिंग पावर होता है, जो हमारा डिसीज उनको हील करने में यूटिलाइज्ड हो जाती है। इसलिए फिर यह सेम सीड हमारे कोई काम के नहीं रहते। इनके लिए इनको हमें डिस्कार्ड करना जरूरी हो जाता है। दूसरी बार ट्रीटमेंट के लिए हमें नए सीड इस्तेमाल करना जरूरी हो जाता है। यह बात आपको खास ध्यान में रखनी है। तो इस तरीके से यह सुजोग थेरापी की यह डायरेक्शन टेक्निक का इस्तेमाल करके फेफड़े में जो कफ जम गया है उनको बहुत ही आसानी से आप बाहर निकाल सकते हो। तो आशा रखता हूं कि आपको हमारी इंफॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो यह वीडियो को लाइक जरूर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए ताकि सभी को हेल्प मिल पाए। और ऐसी अच्छी इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। थैंक यू फॉर वॉचिंग।